हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, यहाँ पे मैं अपना अनबॉक्स कर रही हूँ रिंग लाइट को, जो कि मेरे हस्बैंड ने मेरे लिए ऑर्डर किया था। वो मेरी मेहनत कह सकते हो, या मेरा मन लग रहा है इन सब चीज़ों में, या मेरा हॉबी कह सकते हो, जो भी कह सकते हो आप। तो देखते हुए मैंने उससे बस ऐसा कहा, जो लाइट की थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है, तो उसने कहा तो वीडियो बनाने के लिए और क्या चाहिए तुम्हें। तो मैंने जस्ट ऐसे ही कहा, मुझे रिंग लाइट यदि तुम दिला दोगे तो अच्छी खासी मेरी वीडियो या रील्स वील्स भी अच्छी अब बन जाएगी। तो और क्या था, उसने कहा तुम ऑर्डर कर लो, फिर मैं पेमेंट कर दूंगा। तो मैं खुशी से जल्दी से ऑर्डर की, और 3-4 दिन के बाद ही ये डिलीवर हुआ। और यहाँ पे मैं अनबॉक्स कर चुक रही हूँ। और यहाँ पे मेरी लाडो देख रहे हो आप, कितना हेल्प कर रही है मेरा इसे अनबॉक्स करने में। तो बस यही मैं कर रही हूँ, सेट कर रही हूँ। थोड़ा सा सोच रही हूँ अपने रूम में ही डेकोर कर लूँ, फ़ोटो वोटो सही आएगा, वीडियो बनाने में भी मुझे अच्छा लगेगा। तो बस आप देखिए और इन्जॉय कीजिए, और बताइए आपको ये वीडियो कैसा लगा। In the silence of the night, all the chaos of the day, you're the one I turn to in every single way. With you, I find solace in the warmth of your embrace. Together we stand strong in this endless race.